दोस्तों नेबुलाइज डायग्नोसिस है। इससे कफ जो होती है मुलायम हो जाती है। मुलायम होने के बाद जब खांसी आती है तो बाहर शरीर से बाहर निकल जाती है। फेफड़ा में जो कफ होती है मुलायम होकर कफ बाहर निकल जाती है, जिससे सांस लेने की परेशानी में आराम मिलता है।